इंतजार की घड़ियां खत्म हो गई। हर हफ्ते की तरह आज भी शिकार मंडी लग गई। साथी भाई दुम्बे भी है, बकरे भी है, बच्चों वाली बकरी भी है, गबन भी है और बकरे भी है कुर्बानी के। और सब सारे माल, जी हाँ, सारा माल शिकार है स्वाति। अच्छा शौकीनों, पहली माशाल्लाह से भाई इंतहाई खूबसूरत मैंने भाई बकरियों की जोड़ी निकलवा दी है। आज शौकीनों भाई उसी गोट फार्म पर मौजूद हूं भाई। पिछला व्लॉग मैंने अपलोड किया, अल्हम्दुलिल्लाह भाई बहुत पॉजिटिव रिस्पांस। मतलब भाई आप लोगों ने कहा गुल भाई कि माल भी अच्छा है और अल्हम्दुलिल्लाह भाई रेट भी बहुत अच्छे। पहले तो भाई आपकी मुलाकात करता हूं गुल भाई से। सलाम को गुल भाई, क्या ठीक ठाक? वालेकुम सलाम, अल्लाह का करम है। आप सुनाओ स्वाति भाई? मैं भी ठीक ठाक गुल भाई, माशाल्लाह यार बड़ी दुआएं मिल रही हैं आपको तो व्लॉग जी हाँ में। स्वाति भाई, स्वाति भाई हमारा माल सस्ता होता है, सस्ता माल भी अच्छा होता है। चले अल्हम्दुलिल्लाह शौकीनों भाई, पिछले व्लॉग में भी सारा माल सोल्ड आउट हो गया था क्योंकि अल्हम्दुलिल्लाह भाई बड़े अच्छे और बड़े मुनासिब पैसों में माल देते हैं। एक माशाल्लाह भाई अबलग में बकरी, एक माशाल्लाह पूरी लाल। क्या डिटेल स्वाति भाई दोनों गबन है, कितने दिन में बच्चे? महीने के अंदर बच्चे देगी गारंटी के साथ। भाई ये नहीं कि कोई छोटी बकरियां महीने के अंदर शौकीन भाई बच्चे दे देंगी, माल खा पी रहा है, इसका मतलब अभी तक तो भाई माल एक्टिव हेल्दी है। सांस वाली चीजें पल भर का भरोसा नहीं होता। और ब्याज कौन सा बकरियों का? स्वाति भाई पहला पेट है दोनों में। मतलब भाई पहले पेट पे बड़ी बकरियां। गुल भाई तो लोगों से मोहब्बत बरकरार रखनी है या लोगों को नाराज करना है? स्वाति भाई पिछली वीडियो से भी कम रेट में। मतलब पहली वीडियो बनाई बोला उससे भी कम, अब वीडियो बनाए उससे भी कम। जी हाँ। क्या पैसे? 30,000 रुपए दोनों के, 30,000 रुपए। गब्बन तैयार, गब्बन तैयार और डिलीवरी फ्री। मतलब कितना कराया पिछली वीडियो में? ज्यादा से ज्यादा 2500 3,000 स्वाति भाई आया है। जी हाँ। मतलब भाई ये देख लें, अगर इनके अब नसीब मुकद्दर है कि भाई ये माल कहां जाता है। मतलब 27, अगर कोई दूर से भी देखे तो भाई 27,000 रुपए की बकरी आपको पड़ी है गब्बन तैयार। मार्केट में छोटा बच्चे ही लेने जाओ कितने का? 15,000 कम से कम। शौकीन, और रेट बुरा नहीं है। टू बी ऑनेस्ट बात करो, थोड़ा चला फिरा के भी दिखा दे। गब्बन तैयार माशाल्लाह भाई बकरियां आपको 30,000 रुपए में दे रहे। मजीद माल का भी शौक कराता हूँ। अच्छा वो शौकीन जो कहते हैं सवाती भाई कोई कुर्बानी 2026 के हवाले से बकरे दिखा दे, तो अल्हम्दुलिल्लाह शौकीन हो भाई इस शिकारी मंडी में आपको सारा माल मिलेगा। एक माशाल्लाह भाई काले अबलग में, एक माशाल्लाह भाई अजरक में आ गया, एक माशाल्लाह भाई पिंक होटो में आ गया, पासे में। क्या डिटेल बच्चों की? स्वाति भाई तीनों कुर्बानी के बच्चे हैं। तीनों लगेंगे? जी हाँ। चले गारंटी शौकीनों के साथ लगेंगे स्वाति भाई। तीनों शौकीनों भाई कुर्बानी पे इंशाल्लाह भाई बिल्कुल तैयारी पे खड़े होंगे। और माशाल्लाह भाई अच्छे साफ सुथरे ऊंचे हाथ करोगे, बिल्कुल छोटे बच्चे स्वाति नहीं भाई है। कोई कमजोर नहीं है, मोटे बच्चे माशाल्लाह। ये चेक कर ले। और अभी तो 3 साढ़े 3 महीने है गालिबन। जी हाँ, और बनेंगे माशाल्लाह। चले भाई जिंदाबाद हो गया भाई। ये माशाल्लाह चेक कर ले जिसको पिंक नोज में चाहिए। ये तो माशाल्लाह भाई बच्चे की स्किन के ऊपर चमक चेक कर ले। और ये वाला माशाल्लाह बच्चा काले ब्लैक के अंदर आ रहा है, खिला पिला के दिखा रहे। क्या पैसे? मुनासिब रेट है स्वाति भाई, 37,000 रुपए कुर्बानी पे लगने वाले बकरे? स्वाति भाई। और डिलीवरी फ्री। मतलब शौकीनों भाई 37,000 रुपए के दाम में आप लोगों को ये बकरे दे रहे हैं। डिलीवरी पूरे कराची की परले साइड से भी दिखा दो भाई, चला फिरा के परली साइड से भी दिखा दे। रेट शौकीनों भाई आपके सामने 30 मतलब 37 बोले, 37,000। डिलीवरी कोई अलग से लेगा तो 40,000 रुपए। अच्छा अलग 40 है? जी हाँ। चले भाई अलग लेगा तो शौकीनों भाई 40 के दाम में मिल जाएगा। बड़े बकरे इसका भी थोड़ा परली साइड से प्रिंट दिखाना बचेगा, घुमा फिरा के दिखा दे। जो चीज समझ आए स्क्रीनशॉट। ये देखें भाई बकरे तो माशाल्लाह भाई फुल खेल कूद रहे, मार रहे एक दूसरे को। खैर मजीद माल का भी शौक कराता हूँ। अच्छा वो शौकीन जो कहते हैं सवाती भाई कोई दुम्बियों का शौक करवा दे, तो अल्हम्दुलिल्लाह शौकीनों भाई इस शिकारी मंडी में भी आपको सारा माल मिलेगा। क्या डिटेल इसकी? स्वाति भाई दोनों गब्बन तैयार है, कितने दिन में 10 बच्चे? दिन के अंदर बच्चे देगी दोनों। चले भाई गब्बन तैयार शौकीनों भाई 10 दिन के अंदर बच्चे दे देंगी। एक माशाल्लाह भाई काले ब्लैक के अंदर आ रही है, एक माशाल्लाह भाई पूरी लाल। और ये नहीं कोई बालों की भरी हुई है, थोड़ा हाथ डाले। ये नहीं कि भाई बालों का भरा हुआ माल है भाई, हाथ डाले तो हाथ ही बाहर रहे हैं। बहरहाल अगर बाद में पैसों की कर दूं, स्वाति भाई मुनासिब रेट है। इनके बच्चों के रेट है 30,000 रुपए दोनों के। मतलब घर पहुंच कितने की? वही 2,000-2,500 किराया पड़ जाता है। मतलब शौकीनों ये दुम्बिया अगर मिसाल के तौर पे मैं वजन में ही दुम्बियों को डालूं तो वजन में भी इनसे ज्यादा है स्वाति भाई। अच्छा जी हाँ। चले भाई थोड़ा चला फिरा के भी दिखा दे। मतलब भाई 30,000 मतलब भाई मान के चले 60,000 रुपए की आपको जोड़ी पड़ेगी। गब्बन तैयार माशाल्लाह से भाई दुम्बिया आप लोग चेक कर ले। वारे का सौदा है शौकीनों और मौके का सौदा है। वारे के साथ साथ मौके का सौदा है। ज्यादा देर सोचेंगे अगले दिन राब्ता करेंगे तो माल क्या हो जाता है? सेल हो जाता है स्वाति भाई। क्योंकि भाई पिछली वीडियो में यही मसला हुआ है कि लोगों ने राब्ते किए लेट, फिर आगे से बोला यार ये लगता है गुल भाई पागल बना रहे, रेट ये गलत बता रहे। तो भाई पहले आए पहले पाए बाद में माल देख लो ना, माल अगर वही होता है ना, चेंज होता है हर हफ्ते माल। ये देख ले भाई एक हफ्ते में एक वीडियो डालते, लेकिन ऐसी डालते कि भाई शाकार वीडियो होती है। मजीद माल का भी शौक कराता हूं। अच्छा वो शौकीन जो कहते हैं सवाती भाई कोई प्रिंटेड बकरियों का शौक करवा दे, लेकिन हो बड़ी कदकाठी की बकरियां माशाल्लाह भाई चेक कर ले। एक आ रही है लाल बलग में, एक माशाल्लाह से भाई आ रही है अबलग में अजरक। हाइट में काफी शौकीन हो भाई, हाइटेड बकरियां। क्या डिटेल इनकी? स्वाति भाई दूध वाली बकरियां हैं दोनों। दूध? जी हाँ। कितना दूध? एक दिन का 1 किलो दूध है दोनों में।
इसमें 1 किलो, इसमें 1 किलो। चले भाई, दिन का शौकीनों भाई, किलो दूध दे रही है बकरियां माशाल्लाह भाई, चेक कर ले, हीट पर है, वापसी क्रॉस कर रहे हैं, अच्छे बड़े फ्रेम की साफ सुथरी बकरियां हैं, हड्डियों का फ्रेम नहीं है। मैं बार बार कह रहा हूं, बकरियां आप लोगों के सामने। अगर बात की जाए, अब ये क्रॉस होंगी तो तीसरा होगा, दूसरा होगा, क्या होगा? दूसरा होगा। अब जो क्रॉस पे हाँ, होंगी वो जी दूसरी दफा लगेंगी। जी हाँ। सही हो गया। क्या पैसे बोल रहे हैं स्वाति भाई? 32 हजार रुपए। मतलब भाई ये चेक कर ले, 32 हजार रुपए के हिसाब से शौकीन। अगर मैं गोश्त में भी बोलूं, गोश्त में भी 32 हजार की है स्वाति भाई, ऊपर है। और ऊपर है। जी हाँ, आप खुद ही देख लो स्वाति भाई। मतलब यार 32 हजार के दाम में शौकीनों भाई आपको बकरियां दे रहे हैं। बकरियां माशाल्लाह चेक कर ले, कोई छोटी बकरियां नहीं है। आपको कैसे पता चलेगी ये छोटी या बड़ी है? आप इस बंदे की हाइट से आप लोग कंपैरिजन करेंगे, इसके कहां पर बकरी आ रही है, तो ये नहीं कि टांगों के अंदर फंसी हुई है बकरी। खैर, तो चला फिर आगे भी दिखा दे। सिर्फ और सिर्फ 32 हजार रुपए में दूध के एतबार से बकरियां माशाल्लाह चेक कर ले। मजीद माल का भी शौक कराता हूं। अच्छा, वो शौकीन जो कहते हैं सवादी में कोई बच्चों वाली बकरियों का शौक करवा दे, पहले तो माशाल्लाह भाई बच्चों की आप लोग कलेक्शन चेक करें यार। दोनों अल्हम्दुलिल्लाह भाई प्रिंटेड बच्चे। क्या टेले गुलाम भाई? स्वाति भाई ये इसका है मक्खा चीनी का, और ये अजरक वाली का है। मतलब भाई एक बच्चा माशाल्लाह भाई, इसका हवाना दिखाया यार। हवाना माशाल्लाह भाई काफी बड़ा है बकरी का। दूध में कैसी है ये बकरी? स्वाति भाई दूध में अच्छी है, बच्चे को पिला और निकालो भी पीने अब के मुझे लिए। ये बताएं, एक बकरी ये है एक बच्चे के साथ, एक बकरी ये है एक बच्चे के साथ। जी हाँ। बात मुझे ये बताएं, दूध में अच्छी कौन सी होगी? स्वाति भाई दोनों सही है, इसमें ज्यादा दूध है, इसमें थोड़ा कम है। चलें भाई, अब बात ये हो गई शौकीनों भाई, अब ये बात की जाए तो नस्ल के हिसाब से ये ऊपर है। जी हाँ, नस्ल के हिसाब से ये ऊपर है। वो अपनी भाई तोतापुरी के अंदर आ रही है माशाल्लाह से भाई, बड़े हवाने वाली अजरक कलर बकरी। में। बच्चा इसके नीचे नर मादा क्या? मादी है। सही हो गया। और ये इसके नर है, नीचे नर। नर है। अब छोड़ दे, एक एक बच्चे भाई अपने चले जाए। ये चेक कर ले सुकून से शौकीनों भाई। ये देखिए माँ दूध पी रही है माशाल्लाह। इस नजारे को देख के भाई माशाल्लाह का कमेंट लाजमी करे। क्या माशाल्लाह भाई खूबसूरत नजारा, बड़ी बकरी और साथ में माशाल्लाह तोतापुरी। क्या पैसे? स्वाति भाई मुनासिब रेट है। क्या? 35-42। अब ये चेक कर ले, 35 हजार में शौकीनों आपको ये दे देंगे, जबकि दूध में ये बकरी उससे ज्यादा अच्छी है, लेकिन ये 35 में पड़ेगी एक बच्चे के साथ। ये आपको पड़ेगी 42 हजार में। फर्क क्या आ रहा है? स्वाति भाई ये नस्ल का फर्क है। नस्ल का फर्क है। अब भाई आपकी अपनी मर्जी मुताबिक, आपको ये समझ आ रही है ये ले ले, ये समझ आ रही है ये ले ले। इसका तो माशाल्लाह हवाना चेक करे, और बच्चे इसका बहुत क्यूट है यार। फीमेल है ना बच्चा? जी हाँ स्वाति भाई। बच्चा माशाल्लाह से भाई फीमेल है। छोड़ दे भाई, इसका भी छोड़ दे। और ये कितने दिनों का होगा बच्चा? स्वाति भाई ये 15 से 20 दिन का होगा। सही हो गया। मजीद माल का भी शौक कराता हूं। अच्छा, वो शौकीन जो कहते हैं सवाती में कोई बड़ी कदकाठी की बकरियों का शौक करवा दे, तो अब माशाल्लाह से भाई मैंने एक निकलवा दी है अजरक में, दूसरी माशाल्लाह से भाई आ रही है अबलक में। क्या डिटेल? स्वाति भाई दोनों गब्बन तैयार है, कितने दिन में बच्चे? महीने के अंदर बच्चे देंगे, गारंटी के साथ। स्वाति भाई ये कोई झूठ नहीं है, गारंटी वाली चीजें दोनों। मतलब भाई यहाँ पर सारी चीजें हकीकत है। हकीकत है। चले भाई, जिंदाबाद हो गया शौकीन। अल्हम्दुलिल्लाह भाई आप लोगों का बहुत पॉजिटिव रिस्पॉन्स है। और आज भी वीडियो के नीचे कमेंट लाजमी करिए कि गुल भाई के रेट कैसे, क्या पैसे? स्वाति भाई 32 हजार रुपए। मतलब भाई 32 हजार रुपए में शौकीन बच्चों भाई की कीमत है स्वाति भाई। अच्छा जी, मतलब भाई 32 हजार रुपए में शौकीन भाई आपको ये दे देंगे, 32 हजार रुपए में आपको ये दे देंगे। थोड़ा चला फिर आगे भी दिखा दे, जो चीज समझ आए स्क्रीनशॉट भेज दे शौकीनों में। ज्यादा लंबी पता है वीडियो में क्यों नहीं कर रहा, क्योंकि इनके रेट ही इतने ज्यादा माशाल्लाह से अच्छे हैं कि आप लोगों को जो चीज समझ आए स्क्रीनशॉट भेजे। मजीद माल का भी शौक कराता हूं। अच्छा, वो शौकीन जो कहते हैं सवाती में कोई मुनासिब कीमत में अच्छे अबलक दुम्बे दिखा दे, तो माशाल्लाह शौकीनों भाई कलर का बादशाह दुम्बा। क्या डिटेल है? स्वाति भाई ये कुर्बानी में लगने वाला है। कुर्बानी पे लग जी जाएगा। हाँ। चले भाई, कुर्बानी पे शौकीनों भाई बच्चा लग जाएगा इस टाइम पे। काले अबलक के अंदर आ रहा है बच्चा माशाल्लाह भाई, खूबसूरत है। बहरहाल भाई चीज परली साइड से भी दिखा दे, परली साइड से भी इसका प्रिंट दिखा दे। ये माशाल्लाह से भाई चेक कर ले इस टाइम पे। ये आखिरी दुम्बा है। जी हाँ स्वाति भाई। पैसे ऐसे बोले कि चस आ जाए। 20,000 रुपए। चले भाई 20,000 रुपए में शौकीनों भाई आपको ये दे देंगे। और इसके अंदर भी डिलीवरी पूरे कराची डिलीवरी, मतलब मान के चले कि ये 20 से भी कम का पड़ेगा। जी हाँ। मतलब भाई थोड़ा चला फिर आगे भी दिखा दे। अल्हम्दुलिल्लाह शौकीनों भाई काफी मुनासिब कीमत में आज भी यार इन्होंने सारे रेट बताए बकरियों के। मतलब ज्यादा से ज्यादा मेरे ख्याल से आप 42 से ऊपर का रेट नहीं था। नहीं स्वाति भाई, सारी अंदर। सारी अंदर। अब किस चीज का शौक? अगली वीडियो में। चले शौकीनों मिलते किसी नेक्स्ट ब्लॉग में। अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज।